ये मैंने चूज़ा पाला था, छोटा सा इतना है ये, मानूस हुआ था कि ये हाथ से ही खाता है। और अगर ये छोटा सा भी बड़ा सा हो जाए पूरा तो वो नहीं खाता, नीचे फेंक देता है, अपने मतलब का खाता है छोटा छोटा। इसको आदत ही हाथ से खाने की। मारता है वीडियो साफ आ रही है। जब ठुंगे मारता हूँ फुल मजे की